everyone, welcome to my channel All About Biology, and this is Jyoti Verma. And today we will discuss about the difference between biosphere reserves, national parks and wildlife sanctuaries. All three of them are the modes of in situ conservation in which the animals are conserved within their natural environment. Coming to biosphere reserves. Biosphere reserves are basically multi-purpose protected areas in order to preserve the genetic diversity. So the main aim of biosphere reserve is to preserve the genetic diversity of a particular ecosystem, and it involves a very large area. This concept of biosphere reserve was firstly launched by UNESCO, which is United Nations Educational, Scientific, Cultural Organization, and UNESCO launched a Man and Biosphere program in 1971 that basically focuses to improve the interrelationships between man and biosphere. And under this MAP program, the concept of biosphere reserve was given. The biosphere reserves can be divided into three different zones because these are very large areas, and these can be divided into core zone, buffer zone and a transition zone. So the central most zone of the biosphere reserve is a core zone, which is highly protected or highly restricted. In this type of zone, no human activity is allowed, and this zone is meant for monitoring only. Outside to it is a buffer zone. In this zone, limited human activity is allowed, and this zone is meant for research, training and education. And the outermost zone of the biosphere reserve is the transition zone, in which human settlement and tourism are allowed, and in this zone, transition zone, large amount of activities are permitted. So in this way, biosphere reserve can be divided into three different zones. And presently there are 18 biosphere reserves. You can collect the data, updated data or updated information about the biosphere reserve from the Wildlife Institute of India website. Okay, so presently till 2021 or till 2023, there are 18 biosphere reserves. Biosphere reserve can also include a national park and wildlife sanctuary within their zones. For example, Bandipur National Park is a part of Nilgiri Biosphere Reserve. So, biosphere reserve can have national park or wildlife sanctuary within them. Okay, so biosphere reserves basically क्या है? Biosphere reserve multi-purpose protected area है जो कि किसी भी particular ecosystem की genetic diversity को preserve करने का काम करते हैं. Biosphere reserve बहुत ही ज़्यादा बड़े-बड़े areas होते हैं जहाँ पर पूरे area को ही conserve कर लिया जाता है, चाहे वो उस area के plants हो, चाहे वो उस area के animals हो, उस पूरे area को conserve कर लिया जाता है, और इस area को हम biosphere reserve कहते हैं. ये बहुत ही ज्यादा बड़े एरियाज होते हैं. बायोस्फीयर रिजर्व का कांसेप्ट सबसे पहले यूनेस्को ने 1971 में दिया था मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंतर्गत, और इस प्रोग्राम में यूनेस्को ने फोकस किया था कि किस तरीके से मैन और बायोस्फीयर के बीच का जो रिलेशन है उसको इंप्रूव किया जा सके, किस तरीके से हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट के थ्रू सारे रिसोर्सेज को लिमिटेड अमाउंट में यूटिलाइज कर सके और बायोस्फीयर को नुकसान ना हो पाए. तो इस तरीके से मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंतर्गत बायोस्फीयर रिजर्व का कंसेप्ट आया. और बायोस्फीयर रिजर्व में बेसिकली तीन डिफरेंट जोन होते हैं. जो सेंट्रल जोन होता है वो होता है कोर जोन, जिसमें किसी भी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है. यहाँ पर जो एनिमल्स और प्लांट्स होते हैं वो बहुत ही ज्यादा हाईली कंजर्व्ड होते हैं, और इस एरिया में उन प्लांट्स और एनिमल्स को इंक्लूड किया जाता है. इस कोर एरिया, बेसिकली कोर जोन, ऐसे एरिया को डिसाइड किया जाता है जहां पर जो एनिमल्स है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो, ऐसे एरिया को कोर जोन में रखा जाता है. और इस जोन में सिर्फ मॉनिटरिंग होती है, इस जोन में किसी भी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती, बहुत ही ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड जोन होता है कोर जोन. कोर जोन के बाहर जो जोन आता है वो है बफर जोन. इस जोन में लिमिटेड अमाउंट में ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड होती है, जैसे कि इसमें रिसर्च, ट्रेनिंग और एजुकेशन अलाउड है इस जोन में. इसके बाद जो बाहर वाला जोन आता है वो है ट्रांजिशन जोन, जिसमें कि
ह्यूमन सेटलमेंट और टूरिज्म अलाउड है। ट्रांजिशन जोन में जो बायोस्फीयर रिजर्व में ट्राइबल एरियाज जो होते हैं, जो ट्राइबल कम्युनिटीज होती हैं, वो भी जो ट्रांजिशन जोन होता है बायोस्फीयर रिजर्व का, वहां पर ह्यूमन सेटलमेंट कर सकती है, वहां पर ट्राइब्स रह सकती हैं। तो मेनली जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट होता है। कोर जोन जिसमें बिल्कुल भी ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है, बफर जोन जिसमें लिमिटेड अमाउंट की एक्टिविटी अलाउड होती है, और ट्रांजिशन जोन जिसमें सबसे हाई लेवल की एक्टिविटी अलाउड होती है, ह्यूमन सेटलमेंट भी यहाँ पर अलाउड है। इसके अलावा अगर हम बायोस्फीयर रिजर्व के नंबर्स की बात करें तो अभी प्रेजेंटली 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, और इनका डेटा आप वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर देख सकते हैं। इसके अलावा ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है इसके जोन में नेशनल पार्क भी आ सकता है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आ सकती है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये यहाँ पर कि जो बायोस्फीयर रिजर्व है, कुछ बायोस्फीयर रिजर्व्स उनके अंदर नेशनल पार्क्स भी मौजूद होते हैं। जैसे कि हम आपको एक एग्जांपल बताते हैं, बंदीपुर नेशनल पार्क जो है, जो कि कर्नाटक में है, वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का भी एक पार्ट है। सो बायोस्फीयर रिजर्व इतने बड़े रीजन्स होते हैं कि इनमें नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इंक्लूड हो सकते हैं। सारे बायोस्फीयर रिजर्व की बात हम नहीं कर रहे, कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स मौजूद हैं जिनमें की बायोस्फीयर रिजर्व्स के अंदर भी नेशनल पार्क पाए जाते हैं, जैसे कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। ठीक है, इसके बाद हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ये जो डेटा है बायोस्फीयर रिजर्व्स के नंबर का, नेशनल पार्क्स के नंबर का और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के नंबर का, ये नंबर बढ़ता रहेगा क्योंकि नए नए नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज ऐड होते रहेंगे टाइम टू टाइम। तो आप किस तरीके से अपडेटेड डेटा पा सकते हैं इसके बारे में हम आपको वीडियो के एंड में बताएंगे कि किस तरीके से आपको ऑथेंटिक जो वेबसाइट है वहां से आप किस तरीके से इस डेटा को ले सकते हैं। So the first biosphere reserve of India was Nilgiri Biosphere Reserve, which was launched in 1986 and it covers an area of Tamil Nadu, Kerala and Karnataka. Okay, so this is about the biosphere reserve. Biosphere reserve basically have large areas and they have fixed boundaries, and biosphere reserves are basically declared by the government. Coming to national park. National park is basically an area strictly reserved for the betterment of wildlife and where activities like grazing and cultivation is not allowed. So this area, national park, basically aims to conserve the flora as well as the fauna of the particular area. And in this case, grazing and cultivation or collection of products is not allowed. Very important point here, okay? This national parks comes under Wildlife Protection Act 1972, and basically the national parks are declared by the state government. If you read the Wildlife Protection Act in detail, then you can go through the details of it and you will able to know that the national parks are declared by the state governments. Basically the state government decides a particular area, the state government puts on a notification and then declares a particular area as a national park. National park basically have fixed boundaries or they have fixed areas, and the national parks are declared by the state government. The areas where the state government do not control such actions, in such a situation central government also takes action for declaration of a national park. You can read the whole detail of it in Wildlife Protection Act 1972. And in this case the boundaries are fixed. The national parks are basically smaller than the biosphere reserves. It is a very important point here. These are smaller than the biosphere reserves, and in this case the current number of national parks is 106 national parks. Tourism is permitted in some of the limited zones, and in this case what happens, you have some of the tiger reserves also incorporated into the national parks. So in such a situation tourism is also allowed in this type of zones. नेशनल पार्क्स की अगर हम बात करें तो नेशनल पार्क्स ऐसे एरियाज हैं जो कि स्ट्रिक्टली प्रोटेक्टेड एरियाज हैं और ये वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए हैं। यहाँ पर फ्लोरा और फौना, फ्लोरा यानी कि प्लांट्स
और फौना यानी कि जो एनिमल्स है दोनों को ही कंजर्वेशन प्रोवाइडेड है। इसके साथ साथ ये जो नेशनल पार्क है यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज है जो कि अलाउड नहीं है, जो कि है ग्रेजिंग और कल्टीवेशन। ग्रेजिंग और कल्टीवेशन भी नेशनल पार्क्स में अलाउड नहीं है, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली रिजर्व्ड एरियाज होते हैं ये। और नेशनल पार्क्स का जो कंसेप्ट है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत आता है। 1972 का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, जब आप उसको पढ़ेंगे तब आपको डिटेल में जानकारी मिलेगी कि किस तरीके से नेशनल पार्क्स डिक्लेयर किए जाते हैं, किस तरीके से वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज डिक्लेयर की जाती हैं और उनका रूल क्या है। तो नेशनल पार्क को बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है। स्टेट गवर्नमेंट को जब लगता है कि कोई पर्टिकुलर एरिया है जिसे कंजर्वेशन की जरूरत है तो स्टेट गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन जारी करती है जिसमें वो पर्टिकुलर एरिया को नेशनल पार्क घोषित करती है, डिक्लेयर करती है। और नेशनल पार्क का जो एरिया होता है वो फिक्स्ड होता है कि इतना एरिया नेशनल पार्क के लिए रिजर्व किया जा रहा है स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। इसके अलावा अगर आप वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को और डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको ये भी पता चलेगा कि जिन एरियाज में स्टेट गवर्नमेंट अपने अधिकारों को छोड़ती है या फिर कुछ ऐसे केस होते हैं जहां पर स्टेट गवर्नमेंट नहीं डिसाइड करती है तो उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट भी उस एरिया के नेशनल पार्क को या किसी भी पर्टिकुलर एरिया में नेशनल पार्क डिक्लेयर कर सकती है। ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में मेंशन किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर जो नेशनल पार्क है ये बायोस्फीयर रिजर्व के कंपैरिजन में छोटे होते हैं। ये फ्लोरा और फौना को कंजर्व करने का काम करते हैं। इनमें बाउंड्रीज फिक्स्ड होती हैं। यहाँ पर टोटल प्रेजेंट 106 नेशनल पार्क है। इन जोन्स में टूरिज्म परमिटेड है, लिमिटेड एरियाज में यहाँ पर टूरिज्म परमिटेड है क्योंकि बहुत सारे नेशनल पार्क्स ऐसे हैं जो कि प्रोजेक्ट टाइगर से भी जुड़े हुए हैं, इसलिए उन एरियाज में टूरिज्म परमिटेड है। हर नेशनल पार्क का अपना एक रूल है, अपना एक जोन है और अपने अलग अलग उनके कायदे कानून है। तो यहाँ पर नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंडिया का जो पहला नेशनल पार्क है वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि उत्तराखंड में है, जिसे 1936 में लॉन्च किया गया था और उस वक्त इसे हेली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा 1950s के आसपास इसे रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता था। अब इसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है और ये उत्तराखंड में मौजूद है। प्रेजेंटली 106 नेशनल पार्क इंडिया में मौजूद है। Now we will discuss about the wildlife sanctuaries. In this case, protection is given only to the animals, and in this case, the operations like harvesting of timber and collection of minor forest products is permitted. Okay, very important point here is that in the case of wildlife sanctuary, the harvesting of timber and collection of minor forest products is permitted. This wildlife sanctuary also comes under the Wildlife Protection Act 1972 and the state government has the rights to declare the wildlife sanctuary, a particular area. State government can declare a particular area as a wildlife sanctuary, and in this case the private ownership is also allowed. And in this case the wildlife sanctuary don't have a well-defined boundary. You have well-defined boundary in the case of biosphere reserve as well as in the case of national park. However, in the case of wildlife sanctuary, you don't have a well-defined boundary. Now, the wildlife sanctuaries can be upgraded to national parks. So, these wildlife sanctuaries can be converted to national parks. Okay? And there are presently 567 sanctuaries in India. And in this case, the tourism is also permitted. One important thing here is that in the case of wildlife sanctuary, grazing may be prohibited or regulated by the chief wildlife warden. Okay, so it is the chief wildlife warden who decides that in the particular sanctuary grazing will be prohibited or will be regulated. So it is basically maintained by the chief wildlife warden, and these wildlife sanctuaries can be upgraded to national parks. For example, the Bharatpur Bird Sanctuary in Rajasthan, which is upgraded to Koila Dev Ghana National Park in Rajasthan. Okay,
वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर हम यहाँ पर बात करें तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मेजरली एनिमल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है और यहाँ पर टिम्बर का हार्वेस्टिंग और इसके साथ साथ जो छोटे मोटे फॉरेस्ट के प्रोडक्ट्स हैं उनको कलेक्ट किया जा सकता है तब तक जब तक वहां के पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स को कोई नुकसान ना पहुंचे। बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में यहाँ पर कलेक्शन अलाउड है। इसके अलावा जो ग्रेजिंग है उसका कंट्रोल चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन करता है। उस एरिया का, उस सेंचुरी का जो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है वो ही कंट्रोल करेगा कि उस पर्टिकुलर एरिया में ग्रेजिंग हो सकती है या ग्रेजिंग नहीं हो सकती। सो इसका अधिकार चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को है। इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत आती है और इसमें भी स्टेट गवर्नमेंट ही किसी पर्टिकुलर एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर करती है। यहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप राइट्स अलाउड होती है। इसके अलावा यहाँ पर जो बाउंड्रीज होती हैं वो वेल डिफाइंड नहीं होती हैं और ये जो सेंचुरी है इनको नेशनल पार्क्स में अपग्रेड किया जा सकता है, जैसे कि भरतपुर बर्ड सेंचुरी जिसको कि कोयलादेव घाना नेशनल पार्क में कन्वर्ट कर दिया गया जो कि राजस्थान में है। प्रेजेंटली 567 सेंचुरीज है और सेंचुरी वाले एरिया में टूरिज्म परमिटेड होता है। सो दीज आर द मेजर डिफरेंसेस बिटवीन बायोस्फीयर रिजर्व्स, नेशनल पार्क्स एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। सो लेट्स कंक्लूड द बेसिक डिफरेंस बिटवीन बायोस्फीयर रिजर्व, नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। बायोस्फीयर रिजर्व्स आर कंपैरेटिवली लार्जर एरियाज दैट आर डिटरमाइंड टू कंजर्व द जेनेटिक डाइवर्सिटी ऑफ द इकोसिस्टम एंड दीज आर बेस्ड ऑन द कंसेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। हाउएवर नेशनल पार्क्स आर कंपैरेटिवली स्मॉलर एरियाज एंड in this case protection is provided to the flora and fauna and activities like grazing and cultivation is not allowed in the case of national park. However, in the case of wildlife sanctuary, protection is mainly provided to the animals and in this case harvesting of timber and collection of minor forest product is permitted only to a certain extent. The chief wildlife warden of the sanctuary mainly regulates the activity of grazing within the sanctuary. He can prohibit or he can allow the grazing activity within a particular sanctuary. Now, if we talk about the biosphere reserve, then it comes under UNESCO's Man and Biosphere Program. However, National Park and Wildlife Sanctuary come under Wildlife Protection Act 1972. Biosphere reserves are larger areas. National parks are comparatively smaller areas. Boundaries in the case of biosphere reserves and national parks is fixed. However, in the case of wildlife sanctuary, boundaries are not fixed. The right to declare a particular area as biosphere reserve, national park or wildlife sanctuary comes under the rights of government and it is mainly the state government which decides a particular area national park or a wildlife sanctuary. In the case of biosphere reserve, it is divided into three zones, that is the core zone, buffer zone and in the transition zone. The national parks cannot be downgraded to a sanctuary, but a sanctuary can be upgraded to a level of national park. And some of the biosphere reserve can also include national park or wildlife sanctuary within them. So, ye basic differences the biosphere reserve, national park or wildlife sanctuary ke beech mein. Iske alawa, ye jo data hai, inke numbers ka ye update hota rahega time to time. So, iske liye aapko jana hai INVIS ki website par, yani ki Environmental Information System, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज की तरफ से लॉन्च किया गया है। सो ये है INVIS की वेबसाइट, INVIS सेंटर की, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज की तरफ से स्पॉन्सर्ड है। यहाँ पर आप रिसेंट डेटा देख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 2023 से रिलेटेड यहाँ पर डेटा, अपडेटेड डेटा यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के नाम हैं, उनके ईयर हैं और उनका एरिया भी यहाँ पर मेंशन है। इसी तरीके से आप वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के साथ साथ और भी डेटा यहां पर देख सकते हैं, जैसे कि बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड डेटा आप यहां पर देख सकते हैं। आपको बस यहां बायोस्फीयर रिजर्व वाले टैब पर क्लिक करना है और आप यहां पर ये बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड डेटा देख सकते हैं। और यहां पर ये देखिए नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में लिखा है, 1986 में ये बना था। इस तरीके से यहां पर सारे बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड डेटा मौजूद है और इसके साथ साथ आप और भी नेशनल पार्क्स,
से रिलेटेड डेटा भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। बस इस टैब पर आपको क्लिक करना है और आप यहाँ पर नेशनल पार्क से रिलेटेड डेटा देख सकते हैं। सो इस तरीके से आप इस वेबसाइट का यूज़ करके अपडेटेड डेटा देख सकते हैं। ये इनविस की वेबसाइट है और ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, यहाँ पर आपको हर टाइम अपडेटेड डेटा ही मिलेगा। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू सो मच।